एक लड़की थी दीवानी सी, मीठे पे वो मरती थी। ठूस ठूस के ओवर रेटिंग करके वो और मीठा ढूंढा करती थी। चोरी चोरी चुपके चुपके हर वक्त मीठा ऑर्डर किया करती थी। और मीठा खाना था शायद उसको, जाने किससे डरती थी। जब भी मिलती थी मुझसे पूछा करती थी, वेट लॉस कैसे होता है, ये वेट लॉस कैसे होता है। और मैं सिर्फ यही कहता था, फिर से आ गए रे बाबा, तू जा।